नमस्कार बसंत आज्ञा परिभ्रमण जाऊली आपण मैंने सब ये बसते चली आसली कौन आपण मैंने सब आलोचना कर जानापी कौन कर आलोचना आपण मैंने सब आम बिल चाष करने जाइलु हल करने हल कर फेरिक बसलु चाष करवा केमती हल करवा बिहन आने किस करवा बाबद बसिक डिस्कस कर गत वर्ष सार चाष करूँ चाष बहुत क्षति है रोग पोक लगला भल चाष है गला वर्ष आप खराटा चाष कर कि खराटिया कौन सर खराटिया चाष एक भल जिन जेहतु आपण मैंने पचारे मुझे तो निहाती आपण मानू कहबी किंतु आज जेहेतु समय ना अन्य कम जाऊँगी मुझे आसंता काली आपण गाँव को आसिले विस्तृत भाव में से विषय में कहबी तथापि आज आपको टिके ना कहीदे खराटा चाष मैंने आपंकर खरीफ ऋतु पूर्व आप बिल हल करदे ताल आप बहुत लाभवान हे से विषय में आप हल कर हल फल तो चली कम काली आम सका भी हल करूँ निश्चित काली जब सका हल करेंगे मुझे आसिक आपको किभली खराटा चाष कर विस्तृत भाव में बुझेदेवी आपण मैंने तो किसी जानिले मु बर्तमान अलग काम अच्छी मुझे आसूची पुणी काली सकाळे आपण गाँव को आसबि आज्ञा नमस्कार कृषि अधिकारी आसी आमको बुझेले चाष बास विषय रे तो भाई कुआडे गले भाई घर अच्छा मुझे डाकी दे बड़ बाबू बाहर टे आंब गछ मूले बसीलु तो सेठी कृषि अधिकारी आसी चाष खराटिया चाष विषय बुझाऊले तो काली आउ थे आसबे भल भाव में बुझेदेवे आम जीवा किए सब जीवा जीवा आमे तमे जीवा चाष विषय बुझेबे मु भी तुम सहित जीवी बिलुकु ना ना छोट छुआ अच्छी क्षीर फीर खाइब खरा होची जदि जीव पानी टिके ये टिके नहीं पहुँचाई पड़े आसो ताले ठीक अच्छे काली सकाळु सकाळु जीवा बाहरी सार आसले बुझेदेवे आ सार आसले डाकिबो आमे भी जीवु बिलकु ठीक अच्छे नमस्कार सर नमस्कार भाई आज आम खराटा चाष विषय शिखा आपण मैंने सब प्रस्तुत तो खराटिया चाष बाबद आमको बुझाई देवे निश्चित भाव में आपको कहबी आम खराटिया चाष कहले आमर जो जमी गुड़िक पूर्व फसल रू खाली पड़ी थाए ताकू आम गोटे सीजन पूर्वर बा खरीफ ऋतु पूर्वर ताकू आम हल करदेवा ता फल कौन हेबो ना माटी रे सूर्यकिरण ठीक भाव में पड़ा द्वारा माटी जो अंडा गुड़िक थी जो रोग पोक गुड़िकर अंडा सेगुड़ा सब नष्ट हो जहाँफल कि आम आगामी फसल में रोग पोकर प्रादुर्भाव बहुत मात्रा कमिज। द्वितीय कथा हूँ आमर हल करने द्वारा माटी रे वायु चलाचल वायु चलाचल होगा द्वारा चेर ठीक भाव में वृद्धि हम। द्वितीय कथा जेहेतु माटी फसफसिया हाल्का हेब माटीर जल धारण क्षमता बढ़ जदि जेहेतु आमर आपण अंचल वर्षा ठीक समय हुए ना जदि आपणकर खराटा चाष करेंगे फल माटीर जल धारण क्षमता बढ़ जदि किसी समय वर्षा ना आपड़ जो फसल चाष करेंगे से जो जलर अभावटा को से सहीपर अनाबना घास थे वर्षा होगा द्वारा से गुड़ा सब गजा हो
तापर जो आप आउ थे हल करेंगे सेगुड़ा सब नष्ट हो जहाँफल मुख्य फसल में आउ घासर प्रादुर्भाव एत देखा ना जहाँद्वारा आप खर्च कम हम। खराटिया चाषटा केମିତି କରାଯିବ? एक भल प्रश्न आप पचारे खराटिया चाष आम के समय करवा किपरि भाव में करवा यह एक निहाती जानवा जरूरी। आमर मुख्यतः वर्षा सीजन जून मसरे आरंभ हुए एवं खरा मे मसरू जून मस भितर टी अधिका मात्रा रहे। खराटिया चाष करने हेले आम साधारण लंगल किंबा आम घरे जदि पावर टिलर अच्छी किंबा ट्रैक्टर अच्छी ट्रैक्टर 910 टिलर इत्यादि व्यवहार करी आम खराटिया चाष कर जदि आम पूर्व सीजन रे पूर्व फसल रे आम जदि पूर्वर पश्चिम दिगरे हल करेचे ताले खराटिया चाष कला बेले उत्तर दक्षिण दिगरे हल करवा ताफल कौन हम ना माटी ठीक भाव में मिसीज आ जेहेतु वर्षा होगा पर खरा टी अधिका जोर रे होता है जो अंडा गुड़िक थी पोक मानकर कि अन्य जीवाणु जहाँ माटी थे से खरारे से सब मरीजे। मौसुमी वर्षा बासे पूर्व आप हल करदे कि 15 दिन पूर्व हल करदे तब प्रथम मौसुमी वर्षा हम जो मंजी गुड़िक थी सेगुड़ा सब गजा हो तो आप प्रथम ओड चाष कर 10-15 दिन पर पुणी आउ थे चाष करदे से घास गुड़िक माटी मिसीजे जहाँफल माटी की जैविक सार मिल। खराटिया चाष कले कौन लाभ मिले? माटीर उर्वरता बढ़े, भल भावरे वायु चलाचल हुए, माटीर जल धारण क्षमता बढ़े, विभिन्न प्रकार अनाबना घास गुड़िक मरी जाए, माटीरे थिबा अनावश्यक जीवाणु एवं अंडा गुड़िक नष्ट हो जाए, खत सार माटीरे मिसिबारे साहाय्य करे। हाँ जाऊ घर को पलैब जाऊ बहुत खरा हो गोबर नहीं आसब नहीं तो घरे छोट छुआ को साबुन रे हाथ धोईकी खाइबा को दब। हाँ मु जाउछि। केते परिमाण रे हम एकर पिछा खत सार पकेबो जमी रे से बाबत रे बुझा आमे शेष ओड जमी चाष समय रे एकर पिछा 3-4 सगड़ गोबर खत देई ताको भलो भाव में मिसई दबा जहाँ फल जमीर उर्वरता बढ़िबो जमीर जल धारण क्षमता मध्य बढ़िबो। जेहेतु गोबर खत रे किछि जीवाणु रहउचंती आमे जेहेतु हाथ व्यवहार करूचे पकेवा समय रे आमे घर को फेरिला पर साबुन रे भलो भाव हाथ धोइबा तापर जे कोनोसी कार्य करिबा जहाँ फल आमे सब बेले निरोग रहि परिबा। परिवारर लोक माने बाड़ी बगीचा रे काम करिबा परे ओ खत सार व्यवहार करिबा परे साबुन रे हाथ धोइबा काहेकि गुरुत्वपूर्ण। बाड़ी बगीचा रे काम करिबा परे ओ खत सार व्यवहार करिबा परे साबुन रे हाथ धोइले रोग संक्रमण ठारू दूरेई पारिबा। धन्यवाद सार खराटिया चाष बाबद आमको बुझेले आमे बुझिलु एबे करबो सही हिसाब करू। हाँ आपण मैंने बुझिले आपणकर मूल्यवान समय देले से आपण मन को बहुत बहुत धन्यवाद। मु आशा करी आपण ग्राम जो अन्य चाषी भाई मैंने अच्छा से आपण बुझेबे जहाँ फल से आदर लाभवान हे। एति कही मैं आपको विदाय नेउची। नमस्कार नमस्कार देखा हो के आपन संगे।